अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, सुबह के टाइम मैं अपने पैरेट्स को दाना पानी देने के लिए आ गया था और मुझे मटकी से कुछ आवाज़ें आ रही थी, तो सोचा आप दोस्तों के साथ भी शेयर करता चलूँ। होपफुली यहाँ पर चिक्स हैच हो चुके होंगे, तो आइए चलते हैं और देखते हैं। ओह वाओ, माशाल्लाह, 3 चिक्स दोस्तों हैच हो चुके हैं। तो एक काम करते हैं, जो एग शेल्स हैं ये छिलके ये यहाँ से हटा देते हैं, क्योंकि अगर किसी और एग को ये देखिए दोस्तों, 2 एग शेल तो ये हैं और एक और भी होगा, वो इस साइड पे है, ये भी हटा देंगे। क्योंकि अगर ये एग शेल किसी और एग को चढ़ गया, मतलब यहाँ से, तो दूसरे बेबी का हैच होना मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए ये काम ज़रूरी है। ये छोटे से छिलके और भी हैं 1-2 इनके, ये भी मैं हटा दूंगा। ये देखिए दोस्तों, ये इस साइड पर एक रह गया है, लेकिन यहाँ पर हमारे साथ पैरेट बेचारी भी काफ़ी उतावली हो रही है कि इसके बच्चों को कोई कुछ कह ना दे, तो इसको मज़ीद डिस्टर्ब नहीं करेंगे। वापस इनकी मम्मा को रास्ता दे देते हैं ताकि ये आ जाए और अपने चिक्स को फीड दे सकें। ये देखिए, सीधा भागते हुए आएगी। ये देखिए, माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों, तो हमारी डव अंडों से उड़ चुकी है और मुझे लग रहा है कि या तो इसकी चिक्स हैच हुए होंगे, अगर हैच हुए होते तो ये फिर भी इनको हीट देने के लिए वहीं पर होती, लेकिन लग ऐसा रहा है कि इनके अंडे एक दफ़ा फिर ख़राब हो चुके हैं। तो आइए चल के इनके एग्स चेक करते हैं, फिर उसके बाद ही हमें पता चलेगा कि क्या सिचुएशन है। ये रहा हमारा पाइट रिंगनेक। ये देखिए दोस्तों, अंडे पड़े हुए हैं और लग ऐसा रहा है कि ये ख़राब हो चुके हैं। ये देखें, इसमें से लाइट पास हो रही है। अब सेकंड एक को चेक कर लेंगे। ये भी दोस्तों ख़राब हो चुकी है। इस जगह की भी सफाई कर देंगे, बल्कि चेंज ही कर देंगे। देखते हैं कुछ टाइम निकाल के, और इनकी ये अंडे मैं फेंक दूंगा क्योंकि अब इनकी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर तो इन्होंने फिर कुछ अंडे देने हुए तो इनको जगह साफ मिल जाएगी। पता नहीं दोस्तों क्यों हमारे साथ इस तरह हो रहा है। अब तो काउंटलेस टाइम हो गया है कि इसके अंडे फर्टाइल नहीं हो रहे, बस जो अल्लाह को मंजूर। क्या कह सकते हैं, जो भी होगा बेहतर ये होगा। दोस्तों, तो हमारा एक पैरेट कुन्योर बेचारा बीमार है कल तो बहुत ज़्यादा बीमार था, और इसी टेंशन में मैंने इसकी कोई वीडियो भी नहीं बनाई। इसको लूज़ मोशन है और अभी मैं इसको फिर से थोड़ा फीड भी दूंगा, और साथ में ट्रीटमेंट के लिए कुलिसोल, जो कि बहुत ही बेहतरीन है। तो आइए चलते हैं दोस्तों, इसकी ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। लेकिन इसकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा नासाज है, दिल बहुत खफा है, क्योंकि ये हमारे साथ पहला कुन्योर था जिसने अंडा ले कर दिया था। अब बेचारी की ये कंडीशन है। लास्ट वीडियो में भी दिखाया था कि इसका एक अंडा था, वो भी गायब हो चुका था। अब बेचारी इसकी कंडीशन ये है। तो टाइम वेस्ट किए बगैर चलते हैं दोस्तों, इसको कुछ फीड कराते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, हमारा पैरेट अभी काफ़ी बेहतर है, तो इसको मैं ऊपर ले आया हूँ ताकि ये अपने दोस्तों के साथ
मिल ले और यहीं पर इनके साथ रहेगा तो खुश भी होगा और इंशाल्लाह रिकवर भी बहुत जल्द कर लेगा। और एक सरप्राइजिंग बात ये देखिए, यहाँ पर माशाल्लाह आप देखिए काफ़ी हद तक बेहतर हो चुका है। और सरप्राइजिंग ये देखिए, हाँ जिस तरह आप दोस्तों को बताया था इसका एक अंडा आ चुका था, अब यहीं पर इसने एक और अंडा ले कर दिया है, ये देखिए। तो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त। आइए दोस्तों चलते हैं इसको इनके दोस्तों के पास रिलीज़ कर देते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों पाइनएप्पल कुन्योर मेरे हाथ में है इस वक्त और हम इसको यहाँ पर रिलीज़ कर लेंगे ताकि इसको ठंड भी ना लगे और अगर ये कुछ खाना चाहे तो कुछ यहाँ से काबिल ये इसलिए हम ये जगह साफ़ नहीं करते ताकि फर्श से इनको ठंड ना लगे, यहाँ से ठंड लग सकती है। तो गर्मियों में हम इस जगह की सफाई करते हैं और सर्दियों में ये इसी तरह पड़ा रहता है ताकि इसको कोई मसला ना हो। ये इसको मार रहे हैं, ये मसला ना कर ले, नहीं तो हम इसको वापस ले जाएंगे। अगर इसी तरह इशू रहा तो ये तो बिल्कुल भी दोस्ती वाली बात ना हुई, जो हम सोच के आए थे उससे उल्टा हो रहा है। खैर थोड़ा सा मैं यहाँ पर वेट करूँगा, नहीं तो इसको वापस ले जाऊँगा। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, अब देखिए माशाल्लाह तकरीबन 1 घंटे से ऊपर का टाइम हो चुका है और मैं यहीं पर इनके पास बैठा हुआ हूँ कि कहीं इनकी जिस तरह इनिशियली दिखाया था लड़ाई ना हो जाए। लेकिन माशाल्लाह देखिए जिस कुन्योर के साथ इसका पैर लगा हुआ था वो माशाल्लाह इसके साथ लाड प्यार कर रहा है और बाकी भी आकर पास बैठ जाते हैं जैसे इसकी तीमरदारी कर रहे हो। तो ये बहुत अच्छा हो गया है, टेंशन थोड़ी कम हो गई है। अब इंशाल्लाह इसका पार्टनर इसको फीड भी करा देगा, तो थोड़ा सा भी अगर वो फीड कराएगा तो इसका काम चल जाएगा। तो ये बहुत ज़बरदस्त हो गया है दोस्तों। तो ये थी आज की हमारी वीडियो, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर लाजमी कर लीजिएगा और साथ में अपने चैनल प्लक्स क्लब को भी सब्सक्राइब कर दें। मुझे दीजिए इजाज़त, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।